चलिए जो कि मेरे पेज में देगा मार्क चैप्टर 11 और मरकुस उसका 11 अध्याय A few thoughts again, then Pastor Fred would lead the prayer. Okay, Mark chapter 11, verse 15 onwards, 17. So they came to Jerusalem, then Jesus went into the temple and began to drive out those who brought and sold in the temple, overturned the tables of the money changers and the seats of those who sold those. And he would not allow anyone to carry wares to the temple. Then he thought, saying to them, It is not written, My house shall be called the house of prayer for all nations, but you have made it a den of thieves. और फिर वे यरूशलेम में आए और वह मंदिर में गया और वहां जो लेन देन कर रहे थे उन्हें बाहर निकालने लगा और सरफरों के पीढ़ी और कबूतरों के बेचने वालों की चौकियां उलट दी और मंदिर में से होकर किसी को बटन लेने आने जाने ना दिया और उपदेश कर उनसे कहा क्या ये नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना घर कहलाएगा पर तुमने इसे डाकों की कोह बना दिया है यह सुनकर महायाजक और शास्त्री नाश करने अवसर ढूंढने लगे और किसके वचन ये हैं Come on, say who's speaking? Jesus speaking, isn't it? और यीशु मसीह ये बातों को बोल रहा है। और यीशु कहता है, My house is a house of prayer. और यीशु कहता है कि जो मेरा घर है सब जातियों के लिए प्रार्थना करने का। I think God changed today. और क्या आप जानते हैं कि परमेश्वर बदल चुका है आज? I think His words will be the same today. और उसके वचन आज भी वैसे ही हैं जैसे थे। Another words of Jesus we'll see in Hosea chapter 11. और होशिया की पुस्तक उसका 11 अध्याय। Again, verse 3 and 4. He says, I taught Ephraim to walk, taking them by their arms, but they did not know that I healed them. Verse 4, I drew them with gentle cords, with bands of love, and I was to them as those who take the yoke from their neck. I stooped and fed them. और यहाँ पर ऐसा लिखा है कि मैं ही अप्रहण को पांव पांव चलाता था और उनको गोद में लिए फिरता था परंतु वे ना जानते थे कि उनका चंगा करने वाला मैं हूँ मैं उनको मनुष्य जानकर प्रेम की डोरी से खींचता था और जैसे कोई बैल के गले की जोत खोलकर उनके सामने आहार रख देता है वैसे ही मैं उनसे किया ओके जोना चैप्टर 2 जस्ट टू लाइक चैप्टर्स अहेड इज जोना एंड वर्स चैप्टर 2 देन जोना प्रेड टू द लॉर्ड हिज गॉड फ्रॉम द फिशेस बेली Okay, and verse 7. When my soul fainted within me, I remembered the Lord. Verse 10. So the Lord spoke to the fish, and it vomited Jonah into the dry land. और यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है कि फिर उसने मच्छी के पेट से प्रार्थना किया और परमेश्वर ने उसको वहाँ पर उगल दिया. Lord, we just pray your thoughts from the throne. Help Lord today to speak to us today. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, today it's a very different message on prayer. और आज प्रार्थना के विषय में ये अलग सुसमाचार है. This morning, as I was doing my devotion. और जिस जैसे आज सुबह के समय में अपना मनन कर रहा था. These few thoughts came into my mind. और कुछ विचार मेरे मन में आया. And then I that these few thoughts were blended to a message for this evening. और इस शाम के लिए कुछ विचार मुझे दिया है Today we will learn a few things from Jonah's life. और आज जोना के जीवन से हम कुछ बातों को सीखेंगे And it's an amazing story, Jonah, isn't it? और उसकी कहानी बहुत अद्भुत है Somebody once said, everybody has Jonah in them. और किसी ने एक बार कहा कि हर एक व्यक्ति के अंदर जोना जैसा स्वभाव होता है There are times that we say no to God. और उनके समय में वो परमेश्वर को इनकार करते हैं or like we sometimes disobey God. और कभी कभी हम परमेश्वर की आज्ञा नहीं मानते And we want to do the things that we like to do. हम अपनी बातों को ही अपने तरीके से करना चाहते हैं So is the story of Jonah. और इसी प्रकार से जोना की कहानी भी Okay, God has called Jonah to preach in Nineveh. और परमेश्वर ने योना को निनवे से प्रचार करने के लिए बुलाया But Jonah had a block. और जिस
योना के सामने कुछ बाधाएं हैं. Okay, he had a block towards Nineveh. और वो जो नीनवे जाने के लिए कुछ बाधाएं हैं उसके सामने. He says, I don't want to go to Nineveh. और वो कहता है कि मैं नीनवे को नहीं जाऊंगा. There's one place I do not want to go is Nineveh. और एक ऐसा स्थान है जो मैं नहीं जाना चाहता हूँ वो नीनवे. These people are very wicked. क्योंकि ये जो लोग हैं बहुत दुष्ट हैं. They did so much bad to the nation of Israel. और इसराइल के देश के साथ में उन्होंने बहुत बुरा किया. I'm not going to go. और मैं नहीं जाऊंगा. And Jonah was saying, I'm not going to go. और जोना कहता है कि मैं वहां जाने वाला नहीं हूँ. So in Jonah's heart was unforgiveness. और जो जोना के हृदय में पाप क्षमा करने के लिए नहीं था. He had an attitude of pride. और उसके जो हृदय में घमंड था. Number one, he doesn't want to forgive the Ninevites. और पहली बात यह है कि वो नीनवे के लोगों को क्षमा नहीं करना चाहता. Two, he thinks he's better than them. और दूसरी बात यह है कि वो उनसे बेहतर अपने आप को सोचता है. और जो घमंड जैसा स्वभाव है. Number three, he's living in disobedience. और वो परमेश्वर की आज्ञाकारिता में जीता है. Forget about disobedience, he's also living in rebellion. और जो आज्ञाकारी में नहीं परंतु परमेश्वर के प्रति बवाल भी करता है. And finally, he was also living in prayerlessness. और प्रार्थना नहीं करता है. Can you imagine? These are some of the things that are happening in Jonah's life. और ये ऐसी बातें हैं जो जीवन की जोना के जीवन में हो रहा है. We had an amazing class. और कल हमारी जो अच्छी क्लास रहा है. Said, Jesus said to Peter, और यीशु ने पतरस से कहा, If you allow me, अगर तू मुझसे प्रेम करता है you will feed my sheep. तो तू मेरी भेड़ों को चराएगा. And he said, missions is not we trying to go and reach people that are lost. और सेवकाई ये नहीं है कि जो लोग खोए हुए हैं उनके पास में हम जाते हैं. No, the lost people are everywhere. और जो लोग हर जगह पर खोए हुए हैं. You don't have to go to Afghanistan to find a lost person. और लोगों को ढूंढने के लिए अफगानिस्तान जाने की जरूरत नहीं है. Knock your next door, there's a lost person. और ये हो सकता है कि आपके अगले ही दरवाजे पर लोग हों. Do you believe that? क्या आप ऐसा विश्वास करते हैं? And we said that in the class, but Jesus said, Peter, you're going to feed my sheep. When you have love for me. और यीशु ने कहा कि अगर पतरस तेरे पास में मेरे प्रति प्रेम है तो मेरी भेड़ों को चराएगा. Our motivations for soul winning is the love that motivates us to go. और हमारा उद्देश्य ये है कि परमेश्वर की भेड़ों को चराए जो हमें उद्देश्य. The problem with Jonah was not Nineveh, in fact. और जो जोना की समस्या नीनवे नहीं थी. His problem was a relationship with God. उसका समस्या था परमेश्वर के साथ में संबंध. Are you with me? क्या आप समझ रहे हैं? You know, that can happen. और ये ऐसा होता है. Sometimes we say, oh, this person is a problem. और अक्सर ऐसी बातें होती है कि ये मनुष्य मेरे साथ समस्या है. और ये अगवा मेरे लिए समस्या. Okay, my husband is a problem. मेरा पति मेरे लिए समस्या. The real problem is not those things. और वास्तविक जो समस्या है वो बातें नहीं. The real problem is my relationship with God. और जो वास्तविक में जो समस्या है मेरा संबंध परमेश्वर की ओर है. You agree with me? क्या आप इससे सहमत हैं? Thank God, all of you agree. और धन्यवाद परमेश्वर के कि आप सब सहमत हैं. This is very true. और ये बहुत सत्य है. And God, और परमेश्वर is not the whole book of Jonah is not about Ninevites. और नीनवे के बारे में पूरी पुस्तक में नहीं लिखा गया है. The whole story is not about he would go and preach and give the gospel. और पूरी कहानी इस बारे में भी नहीं है कि वो जाकर सुसमाचार को बताना. But God is working in Jonah's life. परंतु परमेश्वर जोना के जीवन में कार्य कर रहा है. I say this tonight. और क्या आज की रात में ये कह सकता हूँ? Every morning I preach and say it's tonight, okay? But thank God, today is tonight. और आज ही रात है. और क्या आज की रात में ये कह सकता हूँ? God is not interested in what I do. और परमेश्वर उसमें रुचि नहीं रखता जो मैं करता हूँ. But God is interested in you and me personally. और परमेश्वर आप में और मेरे में व्यक्तिगत रूप से रुचि रखता है. Do you agree? क्या आप सहमत हैं? Yes. हाँ. He is least bothered what Peter would do years later. और वो इस बारे